ओके फ्रेंड्स, अगेन रोलैंड XPS30 हारमोनियम का साउंड। ये जनरल मिडी साउंड GM साउंड से बनाया हुआ साउंड है। इसमें कोई वेब सैंपल नहीं है और इस साउंड का जो मेकिंग है उसको कैसे बनाया है वो मैं अभी आपके सामने बताता हूँ। पहले एक छोटा सा डेमोस्ट्रेशन। हाँ, ऐसा कुछ है। अब ये आपको अगर रियलिस्टिक लग रहा है तो इसके ऊपर आगे बढ़ते हैं। सबसे पहले इसमें आपको एक, जैसे हम हारमोनियम की जो की होती है, जो वुडन की होती है, वो हमेशा जब बॉडी से टकराती है तो उसमें से एक साउंड आता है। वो साउंड भी मैंने अभी इसके साथ इंकॉर्पोरेट करने की कोशिश की है। चलिए मैं आपको इसका डिटेल में डिस्क्रिप्शन दिखाता हूँ। इसको पैच लेवल है 115/115, उसका पैच पोलरिटी है लास्ट ऑक्टेव शिफ्ट 0, पैच कोर्स ट्यून। आप देखते जाइए, मैं धीरे धीरे इसको नीचे नीचे ले जा रहा हूँ। कट ऑफ ऑफसेट 5, रेजोनेंस ऑफसेट 10, अटैक टाइम -63, रिलीज टाइम 0, वेलोसिटी। मैंने इसको पोलीफोनी रखा है क्योंकि इसको नॉर्मली जनरली हारमोनियम को मोनोफोनिक भी रखते हैं ओरिजिनल हारमोनियम का इफेक्ट लेने के लिए। लेकिन अगर इसको पोलीफोनी रखेंगे तो आप उसको हारमोनियम में कॉर्ड बजा सकते हैं। अगर हम लोग इसको मोनोफोनिक रखेंगे तो उसको फास्ट प्लेइंग का फीलिंग आएगा, लेकिन उसमें आप कॉर्ड्स नहीं बजा पाएंगे। फिर अभी लेगाटो ऑफ है, लेगाटो रिट्रिगर ऑफ है, पोटोमेटो ऑफ, बाकी तो ऑफ है तो नीचे कोई मतलब नहीं उसका। चलिए आगे बढ़ते हैं। यहाँ पर कौन कौन से साउंड यूज़ किए हैं, इसमें 4 साउंड है। यहाँ पर सबसे पहला है 1084 नंबर, ये अपना एक्कोर्डियन का साउंड है। दूसरा है वो भी 1083, ये भी एक्कोर्डियन है। तीसरा है वो भी एक्कोर्डियन है 1085। अब ये तीनों को मैं बारी बारी अलग अलग करके आपको सुनाऊंगा तो समझ में आएगा कि ये नॉर्मली आपको एक्कोर्डियन जैसा नहीं लगेगा। अभी जैसे हमारा एक ही साउंड चालू, ये एक एक्कोर्डियन हो गया। अब दूसरा, ये भी आपको ऐसा लगेगा एक्कोर्डियन नहीं। ये आपको कुछ शहनाई जैसा साउंड लगता होगा, लेकिन ये है कोई एक्कोर्डियन ही है 1085। अब ये तीनों को जब मिलाते हैं तो ये हो गया। अब आप सोचते होंगे ये 4 नंबर का काम क्या है, तो चलिए 4 नंबर को सुनते हैं। ये जो आवाज़ आ रही है खट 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 खट, ये है हमारा इस टोन का स्पेशलिटी। जो हम इस टोन में सबसे अच्छा क्या है वो मैं आपको बताने की कोशिश कर रहा हूँ। ये है 1088 नंबर का साउंड। ये स्ट्रिंग STRNZ, मतलब ये एक नॉइज़ है, वो जैसे वो खटखट की आवाज़ होती है की वो साउंड है। अभी ये आवाज़ मेरे कीबोर्ड के की टकराने की आवाज़ नहीं है, ये एक्चुअली साउंड है। ये मैं इसका वॉल्यूम बढ़ा रहा हूँ, आपको समझ में आएगा। अब इसमें वापस वही काम हमने किया है जो सपेरा बीन या फिर शहनाई के साथ हमने किया था, क्योंकि ये जो एक की टकराने की जो आवाज़ है वो हमेशा सभी नोट्स पे एक ही रहेगी, वरना जैसे जैसे पिच उसका ऊपर जाता जाएगा वो टक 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 ऊपर बढ़ेगा, उसका कोई मतलब नहीं है। तो हम हारमोनियम कहीं भी बजाएंगे, किसी भी की को कैसे भी उसकी बॉडी के साथ टकराएगा, उसका आवाज़ सही माना चाहिए। तो इस वजह से फिर मैं आपको यहाँ से थोड़ा आगे ले जाके पिच में ले जाके दिखाता हूँ। ये आप देख सकते हैं, ये जो 3 नंबर का साउंड 4 नंबर का साउंड है उसको मैंने ये पिच की फॉलो है उसको 0 कर दिया है। अगर इसको हम, चलिए आपके सामने एक बार 100 करके दिखा देता हूँ तो क्या होगा। ठीक है, जैसे जैसे ऊपर जा रहा है वो साउंड ऐसे होता जाएगा। एक्चुअली जब कोई वुडन की बॉडी से टकराती है तो ऐसा साउंड नहीं होगा। ये हर एक जगह पर कॉमन रहना चाहिए, हर एक जगह सेम होना है। इस वजह से हमने इसको कर दिया है 0।
ये आपका की बॉडी से टकराने का साउंड तैयार हो गया है। मैंने अभी इसका कोर्स ट्यून जो है उसको +3 रखा है, क्योंकि ये 0 में कुछ अलग साउंड कर रहा था, ऊपर 5 6 7 8 जैसे जैसे उसको प्लस कर रहे थे उसकी साउंड अच्छी नहीं, मुझे 3 नंबर का अच्छा लगा, मैंने वो रखा है। मतलब ये हमारा +3 मीन्स हमारा ये डी शार्प है, और ज़रूरी नहीं है कि वही साउंड रखना है। चलिए इसको ज़्यादा बातें नहीं करेंगे, थोड़ा आगे बढ़ते हैं। ओके, ये हमारा साउंड हो गया। अभी इसको नीचे चलते हैं। मैंने इसके सबके वेव गेन +6 रखे हैं, और ये जो की आवाज़ है वो अभी आप लोग यहाँ रिकॉर्डिंग में सुन सके इसलिए मैंने +6 रखा है, अदरवाइज इसको आप 0 रख सकते हैं तो ये चलेगा आपका। फिर अब ये बाकी तो वेव टेम्पो सिंक ऑफ FXM स्विच 2 टोन में ऑन है, 2 में बंद है, कलर 1 है, डिले टाइम। चलिए अब यहाँ से आगे बढ़ते हैं। बाकी सब तो लोअर रेंज C- और अपर रेंज है C9। फैड लो और वेलोसिटी कंट्रोल ऑन है। ये वेलोसिटी रेंज ऊपर का 127, लोअर 1। चलिए अभी इसको अब पिच में देखते हैं। यहाँ पर 1 नंबर के टोन में टोन कोर्स ट्यून 0 है, 2 नंबर में -12, 3 नंबर में +12। तो ये एक ऑक्टेव हारमोनियम का थोड़ा फील देता है। हम लोग नर खरज या फिर मादी जो भी कहते हैं उस हिसाब से उसको आप यहाँ से एडजस्ट कर सकते हैं जिस टाइप की हारमोनियम आपको बनानी है। फिर फाइन ट्यून में 1 नंबर और 3 नंबर में -2। बाकी पिच की फॉलो है वो तो आपको हारमोनियम के रेगुलर साउंड में तो रखना पड़ेगा 100, क्योंकि उसके बगैर तो आगे कैसे बढ़ेंगे। अब यहाँ पर हारमोनियम में बैंडर का कोई रोल नहीं है, इस वजह से इसको एज इट इज़ छोड़ देते हैं। पिच एनवेलप डेप्थ सब में 0 0 0 0 0। बाकी पिच एनवेलप टाइम 1 70 60 60 40 आप देख सकते हैं। चलिए ओके, TVF PKG PKG LPF LPF 100 60 91 127। रेजोनेंस इसका 22 25। कट ऑफ की फॉलो +30 -30 +30। वेलोसिटी रेजोनेंस वेलोसिटी साइंस +45 +39 +30। TVF एनवेलप ये है 0 0 0 1 1 1। इसमें भी TVF एनवेलप टाइम 1 0 है, 2 में 18 10 10 10 आप देख रहे हैं यहाँ पर। TVA इसमें फर्स्ट टोन है उसका वॉल्यूम 127 है, सेकंड उसका 75, थर्ड का 108 और फोर्थ का 127। एज इट इज़ लेवल वेलोसिटी का 1। और यहाँ पर हारमोनियम में हमेशा थोड़ा इजी बजाने के लिए वेलोसिटी का मैं थोड़ा कम रखता हूँ, क्योंकि आपको फास्ट प्लेइंग करना होता है तो कभी बहुत ज़्यादा वेलोसिटी मतलब डेप्थ वाला रेगुलर वेलोसिटी रहेगा तो आप उसको इतना जल्दी नहीं बजा पाएंगे। बाकी चॉइस आपकी है, आप इसके ऊपर काम कर सकते हैं। बायस लेवल -30 -20 -20। TV एनवेलप 0 0 0। बाकी एनवेलप टाइम 1 0, 2 में 10 3 10 4 10 127 127। ओके, फिर ये आपका आउटपुट है वो टोन MFX आउटपुट लेवल 127। इसमें कोर्स 30 28 29 19 और रिवर्ब है 100। रिवर्ब आप अपने हिसाब से एडजस्ट कर सकते हैं, क्योंकि कभी कभार हारमोनियम ज़्यादातर ऐसा थोड़ा रिवर्ब फील में रहता है तो सुनना अच्छा लगता है। बाद में आप इसका रिवर्ब कम करना है तो आप कर सकते हैं। फिर LFO 1 सिन SIN, क्योंकि हारमोनियम टाइप के जो साउंड होते हैं उसमें आप LFO SIN रखते हैं तो उसका आउटपुट थोड़ा अच्छा मिलता है, ऐसा मेरा मानना है। बाकी तो 0 0 0 फेड मोड ऑन। LFO 2 उसमें भी सिन 55 35। स्टेप LFO टाइप 1
कंट्रोल जैसे मैंने पहले आगे के टोन में भी बताया है, उसका कोई फ़िलहाल इतना बड़ा इसके ऊपर कोई नहीं सोचे तो चलेगा। अब इसमें इफ़ेक्ट देख लेते हैं। इफ़ेक्ट में इक्वलाइज़र है 200 0 2500 प्लस 10 0.5 1000 प्लस 1 0.5 2000 0 127 कोर्स 0 रिवर्ब यहाँ से 0। इसका इफ़ेक्ट कम रखा हुआ है। MFX कंट्रोल कोर्स में डिले है, डिले 1:8 और 1:4T 1:4 24% इसका सेंटर फीडबैक है। HF डंप बाईपास लेफ्ट लेवल 127, सेंटर लेवल 127, आउटपुट सिलेक्शन में डिले लेवल 127 और यहाँ से रिवर्ब में हॉल 1 टाइम यहाँ पर 113 है, उसको आप कम कर सकते हैं। HF डंप बाईपास डिले फीडबैक 127, रिवर्ब लेवल 64। ये हो गया आपका हारमोनियम का पैरामीटर जो आपको कुछ बहुत ही रियलिस्टिक फील देंगे, ऐसा मेरा मानना है। बाकी आप अच्छा बजा सकते हैं, आप इसको डेवलप करिए, बजाइए, और अगर आपको अच्छा लगता है तो दूसरे आपके फ्रेंड्स को भी शेयर करिए। ओके, थैंक यू वेरी मच। बाद में इस टोन को आप एज यूजुअल जैसे आप सेव करते वैसे कर लीजिए। ये कीबोर्ड है रोलैंड XPS 30, अगेन एक बार फिर से बता रहा हूँ। और जैसे अभी रोलैंड XPS 30 के ये सब साउंड डेवलपमेंट ज़्यादा इसके ऊपर अभी काम नहीं करेंगे, क्योंकि और बहुत सारे वीडियोस भी बनाने हैं। रोलैंड फैंटम G6 के ऊपर भी बहुत काम करना है। अभी PA सीरीज़ में भी बहुत सारे कीबोर्ड्स है, PA600 PA800, फिर क्रोम है, बहुत सारे कीबोर्ड पे काम करना है। अभी फ़िलहाल इसको मैं यहाँ से कर लेता हूँ। हमेशा की तरह प्लेइंग के लिए माफ़ी चाहता हूँ। थैंक यू वेरी मच देखने के लिए।